हेलो गाइस, आज की वीडियो में मैं बहुत अच्छी जानकारी देने लगा हूं, इसलिए वीडियो के आखिर तक हमारे साथ बने रहिएगा। ये वॉशिंग मशीन है कपड़े धोने वाली। ये सप्लाई इसकी ऑन है। ये देखें, ये इधर 1 वे 2 वे, हम इसको 1 वे पे करते हैं। अभी हम इसको चालू करेंगे। ये देखो, ये आप आवाज़ सुन रहे होंगे, आवाज़ आ रही है, लेकिन ये इसका चक्का नहीं घूम रहा। ये देखें, अभी हाथ लगाएंगे, ये हाथ से थोड़ा धक्का दिया तो ये चल पड़ा है। ये देखें, अभी हम इसको फिर ऑफ़ करेंगे। ये ऑफ़ कर दिया, फिर चालू करेंगे। ये सप्लाई ऑन आ, ये देखें, जैसे इसको चालू किया फिर भी नहीं घूम रहा, आवाज़ आ रही है। जब इसको हाथ से थोड़ा धक्का देंगे फिर ये चल पड़ेगा। ये क्या मसला है? मसला इसका ये है कि इससे हमें ये पता चलता है कि इसकी मोटर बिल्कुल ठीक है, सप्लाई भी ऑन है, ये सारे स्विच जो हैं बटन सारे काम कर रहे हैं, चक्का भी घूम रहा है। मसला कहाँ पे है? मसला इसका कैपेसिटर का है। जो कैपेसिटर होता है मोटर को स्टार्ट करने वाला। अभी हम इसको खोलते हैं, कैपेसिटर चेंज करेंगे, फिर चालू करेंगे। ये मशीनों के कैपेसिटर इसी जगह पे होते हैं। ये वाले हम नट खोलेंगे, ये स्क्रू जो लगे हुए हैं ये वाले, ये स्क्रू खोलेंगे, इनके अंदर ही कैपेसिटर होगा। इन स्क्रू को खोलने से पहले हम सप्लाई इसकी जो है ना वो ऑफ़ करेंगे। सप्लाई इसकी ऑफ़ कर दी हमने। ये अभी हम ये इसको खोलेंगे। स्क्रू मैंने खोल दी है। ये देख, ये कैपेसिटर लगा हुआ है, ये कैपेसिटर लगा हुआ है। वो सामने देखो, ये फट गया है, वो सामने। इस वजह से जैसे हम इस मशीन को चलाते हैं तो मोटर स्टार्टिंग नहीं लेती। इसको हम चेंज करेंगे। ये हमने देख लेना है ये कितने यूएफ का है। सेम इसको खोल के लेके जाएंगे, सेम इसी तरह का नया लेके आएंगे, वो ऐसे ही सेम करेक्शन कर देंगे तो हमारा ये वाला वॉशिंग मशीन का मसला हल हो जाएगा। ये देखें, ये लिखा हुआ है यूएफ ना, ये वाला, ये 10 यूएफ है। अभी हम इस वाले को निकालते हैं और नया लगाएंगे। जब हम नया कैपेसिटर लगा देंगे तो हमारा ये जो मसला वॉशिंग मशीन में आ रहा था, ये मसला ख़त्म हो जाएगा। ये तारे मैंने दोनों काट दी है, ये कैपेसिटर है, इसकी जगह दूसरा नया लगाएंगे और ये वाला मसला हल हो जाएगा।